दोस्तों, एक जंगल में एक शेर रहता है। शेर बहुत ही नकारा और निकम्मा होता है। शेर जंगल के सभी जानवरों से अपने गुफे में ही अपना भोजन मंगवाता है। एक दिन शेर घूमने के लिए अपने गुफे से बाहर निकलता है। तभी शेर की मुलाकात एक कुत्ते से होती है। कुत्ता काफी स्वस्थ और हट्टा कट्टा होता है। शेर कुत्ते से बात करने लगता है। कुत्ता शेर को बताता है कि मैं एक पालतू हूँ और मुझे कुछ काम भी नहीं करना पड़ता है। बस इतना सुनते ही शेर भी पालतू होने का मन बना लेता है और पालतू बन जाता है। एक दिन शेर अपने मालिक के साथ घूमने निकलता है। तभी गली के कुत्ते शेर को देखकर भौंकने लगते हैं और शेर पर हमला कर देते हैं। शेर बुरी तरह से जख्मी हो जाता है, पर शेर की मदद करने के लिए कोई भी नहीं आता है। शेर सोचने लगता है कि काश मैं भी कुत्ता होता, लोग मुझे भी अपना पालतू बनाते।